नमस्कार बच्चों, टुडे वी विल डील विद द सेकंड चैप्टर दैट इज एंड ऑफ बाइपोलैरिटी। बिफोर एंटरिंग इनटू द यूनिट यू शुड नो व्हाट इज सोवियत सिस्टम। सोवियत सिस्टम एज आई टोल्ड इन द लास्ट क्लास दैट इन कम्युनिज्म ऑल मीन्स ऑफ प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशंस आर ओन्ड मैनेज्ड एंड कंट्रोल्ड बाय state. That is the first feature of Soviet system. Means of production and distribution is owned and managed by state or government. Secondly, in Soviet system, state comes first, then people. State comes first and then the people. That means people have to do for the betterment of the state. एक खास विशेषता है सोवियत सिस्टम का कि वहां पे लोगों से ज्यादा स्टेट को इंपॉर्टेंस दिया जाता है. थर्ड थिंग, सेंट्रलाइज्ड पावर्स आर सेंट्रलाइज्ड इन सोवियत सिस्टम्स. ऑल पावर्स आर centralized. That means what the party says, what the communism says, people have to obey, otherwise punishment will be given. Some merits also there in Soviet system. It is the responsibility, it is the duty of the state to provide all or to fulfill all basic needs of the people. Soviet system में लोगों की सारी जरूरतों को पूरा करने की जो जिम्मेदारी है, जो responsibility है, वो state का है. Next, in Soviet system, there is no place for rights and freedom. लोगों के पास किसी प्रकार का अधिकार और स्वतंत्रता नहीं रहती. ये कुछ बातें हैं Soviet system का. As you know, Cold War lasted 4 years, about 45 years, started in 1945 and ended in 1990. That means 45 years. In the year 1991, USSR collapsed, disintegrated, and 15 independent countries emerged, 15 independent republic emerged as new countries. In the year 1991, USSR collapsed and 15 countries, 15 republics emerged as independent countries. Now, the names are, you can see in the slide, the newly independent countries, Russia, Ukraine, Belarus, Uzbekistan, Kazakhstan, Georgia, Azerbaijan, Lithuania, Armenia, Moldova, Latvia, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan and Estonia. These are the 15 independent countries slide mein jis tarah aap dekh rahe hain. Now we will discuss what are the reasons behind the collapse of USSR. Reasons of the collapse of USSR. Reasons oblique causes. The first reason, economic stagnation. See, during the Cold War period, there was a competition between USA and USSR with regards to increase their weapons, their armaments. So, during this period, USSR spent a huge amount of money in developing, in increasing their armaments. She never
cared about the well-being or welfare of the people. So the economy of USSR collapsed. People even deprived with basic needs, basic amenities. तो शुरुआत के वर्षों से लेकर कोल्ड वॉर के पूरे पीरियड तक यूएसएसआर जो है हथियारों को बढ़ाने के होड़, एक कंपटीशन की भावना थी अमेरिका और यूएसएसआर के बीच. इस बीच वो अपने देश की जनता को भूल गए, जिससे कि यूएसएसआर में जो है वहां की जनता गरीब से गरीब हो गई, उनकी आर्थिक स्थिति बिगड़ने लगी. नंबर टू, पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव स्टैग्नेशन. During Cold War period or before 1991, in USSR, strict communism was there. जैसे मैंने पहले बताया, कम्युनिज्म के खिलाफ किसी को भी बोलने का अधिकार नहीं था. अगर कोई आवाज भी उठाते तो उनको सजा होता. इसीलिए पॉलिटिकली जो है सब लोगों को कम्युनिज्म अपने ऊपर दबा कर रखा हुआ था, लोगों की भावनाओं को. साइड बाई साइड जो ब्यूरोक्रेट्स थे, जो एडमिनिस्ट्रेशन में जो लोग लगे हुए थे, दे बिकेम करप्ट. करप्शन जैसी चीजों पर जो ब्यूरोक्रेट्स थे वो संलग्न हो गए, शामिल हो गए. नतीजा ये हुआ, लोगों को सिस्टम से एक नफरत सी होने लगी, सिस्टम से उठने की लोग कोशिश करने लगे. थर्ड रीजन, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन फॉर द कोलैप्स ऑफ USSR, that is role of Mikhail Gorbachev. Third reason, role of Mikhail Gorbachev. Mikhail Gorbachev became the president of USSR. In 1985, he became the head of Communist Party. He wanted to make some reforms in communism. He wanted to democratize the system. He wanted to give some sort of rights and freedom to people. जैसे कि मैंने बताया, USSR में लोगों का जो गुस्सा था वो 1980 से ही शुरू हो गया था. छिटपुट घटनाएं रिपब्लिक्स में होती रहती थी सरकार के खिलाफ, कम्युनिज्म पार्टी के खिलाफ. जब मिखाइल गर्बचोव बन जाता है राष्ट्रपति यूएसएसआर का, ही वांटेड टू चेंज द सिस्टम बाय अडॉप्टिंग सम रिफॉर्म्स, बाय डेमोक्रेटाइजिंग द सिस्टम, बाय गिविंग सम सॉर्ट ऑफ राइट्स एंड फ्रीडम टू पीपल. This led और इस वजह से लोग जो है सिस्टम के खिलाफ, लोगों का जो गुस्सा था उसको और बल मिला. और कुछ हद तक आज भी लोग मानते हैं कि यूएसएसआर का अगर विघटन होता है तो उसके लिए जिम्मेदार मिखाइल गर्बचो को माना जाता है. नेक्स्ट रीजन, दैट इज Rise of nationalism and desire for sovereignty. Cold War के दौरान रिपब्लिक्स ने यह देखा कि वेस्टर्न कंट्रीज, उनकी आर्थिक हालात, उनकी पॉलिटिकल जो
स्थिति थी सब जो है इनसे अधिक अच्छी थी, तो उनमें भी एक नेशनलिज्म की भावना, एक राष्ट्रवाद की भावना जगा और वो भी चाहते थे कि कम्युनिज्म के चंगुल से निकले. सो दे स्टार्टेड वॉइसिंग अगेंस्ट द सिस्टम. सो दिस वॉज ऑल्सो ए रीजन फॉर द कोलैप्स ऑफ यूएसएसआर, राइज ऑफ नेशनलिज्म एंड डिजायर फॉर सॉवरेंटी. सॉवरेंटी मीन्स फ्री टू टेक ऑन डिसीजन, फ्री टू टेक ऑन डिसीजन, किसी पर किसी प्रकार का दबाव नहीं होना, बिना दबाव के निर्णय लेने की शक्ति को हम क्या कहेंगे, सॉवरेंटी. तो ये जो रिपब्लिक्स थे उनका भी सोच ये था कि ये कम्युनिज्म के चंगुल से, क्योंकि वो देख रहा था कि वेस्टर्न कंट्रीज जो है वो उनकी स्थिति इनसे काफी अच्छी थी, तो वो भी चाहते थे कि अपनी स्थिति को सुधारा जाए और दे स्टार्टेड वॉइसिंग अगेंस्ट कम्युनिज्म. सो दीज आर द मेन कॉसेस फॉर द कोलैप्स और डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर. नाउ consequences consequences of the disintegration disintegration of USSR, iska kya parinam nikla USSR ke tootne ke baad. As you know, USSR collapsed in the year 1991 and Mikhail Gorbachev was the last president of USSR and Russia became the successor of USSR and Boris Yeltsin was the first president of Russia. Today, as you know, USSR is not there, Russia is there and Boris Yeltsin was the first president of Russia, not USSR. So the consequences of the collapse, the first consequences, end of Cold War. End of Cold War. Dekhi, Cold War mein humne bataya, there were two groups, two powers, both are superpowers. आफ्टर 1991 एक सुपर पावर जो है वो टूट जाता है और कोल्ड वार की जो स्थिति थी वो समाप्त हो जाती है. द बाइपोलर वर्ल्ड टर्न्ड इनटू यूनिपोलर वर्ल्ड. दैट मींस टुडे आफ्टर 1991 देयर इज ओनली वन सुपर पावर, दैट इज यूएसए. यूएसएसआर कोलैप्स्ड इन 1991. सो after the disintegration or collapse, Cold War was ended. First consequences. Second, new countries emerged as independent countries. New countries emerged, as you know, as I said now, after 1991, 15 republics got independence and USSR collapsed. Jo 15 USSR se nikle, wo sabhi ke sabhi independent country ke roop mein ubhar kar samne aaya. Third consequences, power equation. पावर इक्वेशन एक समय में जो था अमेरिका और यूएसएसआर के बीच में, वो पावर इक्वेशन बिगड़ गया. नाउ देयर इज ओनली वन सुपर पावर, दैट इज अमेरिका. सो दीस आर द मेन कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ द कोलैप्स ऑफ यूएसएसआर. नाउ द नेक्स्ट कॉन्सेप्ट विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एनुअल एग्जामिनेशन, I think all of you are having separate rough copy.
that is shock therapy. Shock therapy. शॉक थेरापी को अगर हम बोलचाल की भाषा में समझें तो इसका लोकली हम ऐसे समझ सकते हैं, पहले चोट पहुंचाना, उसके बाद चोट पहुंचाने वाले के द्वारा ही उपचार भी करना। ये मैं साधारण भाषा में इसको समझाने के लिए बताया शॉक थेरापी। इन रियल सेंस, इन डेफिनेशन, शॉक थेरापी मीन्स ट्रांजिशन, मॉडल ऑफ ट्रांजिशन, मॉडल ऑफ ट्रांजिशन फ्रॉम अथॉरिटेटिव सोशलिज्म टू लिबरलाइज्ड कैपिटलिज्म विद द हेल्प ऑफ, और थ्रू भी बोल सकते हैं, विद द हेल्प ऑफ IMF और वर्ल्ड बैंक। समझने की जरूरत है ये, इसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, व्हाट यू मीन बाय शॉक थेरेपी। एक सिस्टम से हटकर दूसरे सिस्टम को अपनाना, साधारण भाषा में मैं समझा रहा हूं, मॉडल ऑफ ट्रांजिशन फ्रॉम अथॉरिटेटिव सोशलिज्म। अथॉरिटेटिव सोशलिज्म मीन्स विच ओपोसेस लिबर्टी, राइट्स, फ्रीडम लाइक थिंग्स, जहां पे अधिकार, स्वतंत्रता आदि बातों का विरोध होता है, वो है अथॉरिटेटिव सोशलिज्म। अथॉरिटेटिव सोशलिज्म से अपने आप को चेंज करना किसमें, लिबरलाइज्ड कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म क्या है हमको पता है, लास्ट क्लास में बताया। लिबरलाइज्ड मीन्स जहां पे लोगों को अधिकार और स्वतंत्रता मिलती है। तो शॉक थेरेपी वो सिस्टम है जिसमें एक आइडियोलॉजी से दूसरी आइडियोलॉजी में जाना, और उसके लिए मदद कौन कर रहा है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड एंड वर्ल्ड बैंक। अब मैं समझा रहा हूं इस चीज को। बहुत जोश में आकर 1991 में ये रिपब्लिक्स अलग हुए USSR से। अभी आप बिल्कुल ये भी नहीं समझना है कि ये जो एक सुबह जो है ये सबने सोचा कि हम USSR में नहीं रहेंगे, हम अलग, ऐसी बात नहीं है। इसकी योजना बहुत पहले से बनती चली जा रही थी, पर्दे के पीछे अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज का भी रोल था, ये हम नकार नहीं सकते। तो जोश में आकर USSR से अलग तो हो गया, अब ये अलग हुए राज्यों में या रिपब्लिक्स को उनकी सारी, उनकी हालात बदतर थी, बिल्कुल ही बेकार। उनको विकास करना था, आगे बढ़ना था, उस समय उनको या तो वर्ल्ड बैंक या इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड को अप्रोच करना था। जैसे कि हम जानते हैं आज भी ये दोनों ही संस्थाओं पर अमेरिकी दबदबा है, अमेरिकी डोमिनेशन है। देखिए, मैंने जो लोकल लैंग्वेज में समझाया था कि शॉक थेरेपी, पहले चोट पहुंचा जाना, उकसाया USSR के खिलाफ जाने को, रिपब्लिक्स को। अब जब अलग हुए, अब मदद के लिए भी वही संस्थाएं आगे आ रही है, शॉक थेरेपी, वर्ल्ड बैंक। सो ट्रांजिशन फ्रॉम वन आइडियोलॉजी टू अनदर आइडियोलॉजी विद द हेल्प ऑफ और थ्रू और इन अकॉर्डेंस विद वर्ल्ड बैंक एंड IMF इज कॉल्ड शॉक थेरेपी। एक सिस्टम से, एक आइडियोलॉजी से दूसरे आइडियोलॉजी में परिवर्तन, और उसके लिए सहायक कौन हुआ, वर्ल्ड बैंक और IMF। अब हम देखेंगे शॉक थेरेपी से क्या क्या
कॉन्सिक्वेंसेस हुआ या शॉक थेरेपी के लिए क्या क्या परिणाम हुआ. नंबर वन, कोलैप्स ऑफ इंडस्ट्री. देखिए, कम्युनिज्म में ईच एंड एवरीथिंग वॉज अंडर द कंट्रोल ऑफ द स्टेट बिफोर 1991. आफ्टर 1991 व्हेन यूएसएसआर कोलैप्स्ड, ये इंडस्ट्री जो थे ये कुछ लोगों के पास चला गया, कुछ अमीर व्यक्तियों के कब्जे में चला गया इंडस्ट्री. प्राइवेटाइजेशन हो गया. सेकंड, कोलैप्स ऑफ फूड सिक्योरिटी. एक समय था लोगों को खाने पीने की चीज से लेकर सारी सुविधाएं प्रदान करना करने की जिम्मेदारी स्टेट या गवर्नमेंट का हुआ करता था, कम्युनिस्ट पार्टी का हुआ करता था. कोलैप्स के बाद खाने पीने के भी लाले पड़ गए उन रिपब्लिक्स को. ग्रुप फार्मिंग टर्न्ड इनटू प्राइवेट फार्मिंग. जहां पर पहले ग्रुप फार्मिंग होता था वो प्राइवेट फार्मिंग में चेंज हो गया. लोगों को खाने के लिए भी दिक्कतें आने लगी. तो पहला इंडस्ट्रियल सेक्टर, दूसरा एग्रीकल्चर सेक्टर, ये दोनों ही बहुत अधिक प्रभावित हुआ शॉक थेरेपी के दौरान. थर्ड, बैंक्रप्सी. लोगों के जो पैसा, जो कॉरपोरेट सेक्टर में लोगों की जो पैसा थे वो डूब गया. बैंक दिवालिया घोषित हो गई. लोगों के पैसा जिसमें जमा था वो उनको नहीं मिला, डूब गया. एक तरह से हम कह सकते हैं लोगों की जो पैसा बैंकों में रखते थे या जो कॉरपोरेट सेक्टर जो थे वो जो भी पैसा अपने रखते थे वो सारी चीजें डूब गया. नेक्स्ट, मैक्सिमम इंडिपेंडेंट रिपब्लिक्स, दे अडॉप्टेड लिबरलाइज्ड कैपिटलिज्म. लिबरलाइज्ड कैपिटलिज्म. So these are the consequences of shock therapy. Collapse of industry, privatization hua, food security, logon ko khane mein takleef hui, jo group farming jo hai private farming mein change hue, karz mein aa gaya, rupee value, decline of money value, ruble jo USSR ka currency tha uska value girne laga. कुल मिलाकर हम कह सकते हैं अर्थव्यवस्था बिल्कुल ही गड़बड़ हो गई, ये हम कह सकते हैं. सो दीस आर द कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ शॉक थेरेपी. नाउ द लास्ट पोर्शन ऑफ दिस यूनिट, दैट इज रिलेशन ऑफ इंडिया विथ यूएसएसआर. इंडिया with USSR. Since independence, जब तक USSR था 1990 तक, USSR का इंडिया से बहुत अच्छा संबंध रहा है. खास करके जब हम इंडिपेंडेंट हुए थे, at that time India was backward in weak and backward in all respect. That time USSR helped India to overcome from the situation. So since independence हमारा जो है USSR के साथ अच्छा relation रहा है. At the time of war, especially the war of 1971, आपको मालूम होगा a war was occurred in the year 1971 and a new country emerged after this war, that is Bangladesh.
During this war period, USSR helped India. तीसरी बात, जो भी हम टेक्नोलॉजी आज देख रहे हैं, जो भिलाई प्लांट हम देख रहे हैं, ये सब जो है यूएसएसआर की मदद से एस्टैब्लिश हुआ है। उस समय देखिए भारत का अमेरिका के प्रति उतना नाता नहीं था, उतना दोस्ती नहीं था। हाँ बिल्कुल, हम नॉर्नलैंड को फॉलो कर रहे थे, हमारा यूएसएसआर से कहीं ना कहीं कुछ ज्यादा झुकाव रहा है आफ्टर इंडिपेंडेंस, लेकिन यूएसएसआर कोलैप्स होने के बाद जब रशिया सक्सेसर बना, रशिया के साथ भी भारत का अच्छा संबंध रहा है, मधुर संबंध रहा है। रशिया ने हमेशा भारत का साथ दिया है किसी भी मुद्दे पर, चाहे वो आतंकवाद की मुद्दा हो या यूएनओ में किसी भी प्रकार की मैटर हो या पाकिस्तान से हमारा कोई भी मैटर हो, सब में रशिया भारत का सपोर्ट किया है। लेकिन पिछले कुछ वर्षों से हमें देख रहा है कि भारत का जो फॉरेन पॉलिसी है वो अमेरिका की ओर झुकता हुआ हमें नजर आता है। आवर रिलेशनशिप इज बेंडिंग टुवर्ड्स अमेरिका। ऑफ कोर्स हमको अमेरिका से रिलेशन अच्छा रखना चाहिए, बिल्कुल रखना चाहिए, क्योंकि आज के दिन में सबसे सुपर पावर है और अमेरिका से काफी उम्मीद है और हमसे भी काफी उनको मदद मिलती है अमेरिका को। हम आगे लेसन में पढ़ेंगे कैसे वो क्या क्या है। लेकिन एक पॉलिटिकल साइंस टीचर होने के नाते मेरा पर्सनल ओपिनियन ये रहेगा कि हमें अपनी स्थिति को, रशिया से अपनी दोस्ती को और मजबूत करने की जरूरत है, क्योंकि इतिहास गवाह है, क्योंकि अमेरिका का जो नेचर है इससे सारी दुनिया वाकिफ है। तो रशिया से हमारी निकटता इंडिया को और मजबूत, हालांकि हमारी सरकार कोशिश कर रहे हैं अपनी तरफ से भरसक अमेरिका और रशिया को दोनों को साथ साथ लेके, लेकिन मेरा पर्सनल मानना यह है कि रशिया से हमारी दोस्ती ज्यादा कारगर होगी ना कि अमेरिका से। सो ये छोटा सा एक ब्रीफ मैंने दिया इंडिया और यूएसएसआर के बीच। पॉजिटिव रिलेशंस ज्यादा है, नेगेटिव नहीं के बराबर है, और आज भी हमारा रशिया के साथ अच्छा संबंध है। तो बच्चों ये सेकंड यूनिट में आपको जो ये कॉन्सेप्ट मैंने बताए यही पढ़ना है। आशा है आपको क्लास अच्छा लगा होगा, रफ कॉपी पे नोट किए होंगे आप, और इसी उम्मीद के साथ आज का क्लास यहीं समाप्त करते हैं। थैंक यू।